क्या आप एक यूट्यूबर हो या फिर आप एक क्रिएटर हो? जैसे कि आप थंबनेल पे तो देख ही चुके होंगे कि हम आपको इस वीडियो के अंदर में आपको क्या बताने वाले हैं। तो वो जो साउंड इफ़ेक्ट होता है ना, वो अलग-अलग साउंड इफ़ेक्ट कुछ इस प्रकार से, जैसे आप स्क्रीन पे ही सुन लो, ये इस प्रकार से साउंड इफ़ेक्ट आप किस प्रकार से आप अपने वीडियो के अंदर आप यूज़ कर सकते हो। और जब आप वीडियो के अंदर यूज़ करोगे इस प्रकार से साउंड इफ़ेक्ट, तो आप अपने वीडियो को ना ज़्यादा से ज़्यादा एंगेजमेंट आप बढ़ा सकते हो। तो वो कैसे करना है इस वीडियो के अंदर में हम आपको बताने, वो कौन-सा वेबसाइट है, कहाँ से डाउनलोडिंग करना है, सबसे बड़ा ये सॉल्यूशन है। तो मैं आपको इस वीडियो में ना स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ। बस इस वीडियो को आपको क्या करना है, पूरा देखना है, तभी आपको समझ में आने वाला है, ठीक है? तो चलिए सिंपल सा वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करें, इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। और साथ-साथ फेसबुक पेज पे देख रहे हो ना, तो फेसबुक पेज को फॉलो जरूर कर लेना। और यूट्यूब पर अगर देख रहे हो तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए सीधा ले चलते हैं मोबाइल स्क्रीन के ऊपर में, वहीं पे आपको सारा डिटेल हम आपको बताते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल स्क्रीन मेरा ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको एक वेबसाइट आपको सर्च करना है। किसी भी क्रोम पे या फिर आपके गूगल में भी कहीं पे आप सर्च कर सकते हो। मैंने यहाँ पे गूगल को यहाँ पे देखो सर्च किया और गूगल पे मैंने ओपन किया। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। यहाँ पे गूगल में क्या करना है, आपको सर्च करना है। यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हो, यहाँ पे माई इंस्टेंट करके एक ऑप्शन है। यहाँ पे देख सकते हो आपको कीबोर्ड से आपको नॉर्मली आपको टाइप करना है, ठीक है? माई इंस्टेंट लिखने के बाद क्या करना है, सर्च करना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो जो सबसे ऊपर में जो वेबसाइट आएगा उसके ऊपर में क्या करना है, आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। और आने के बाद यहाँ पे देख सकते हो जो सबसे ऊपर वाला जो वेबसाइट है उसके ऊपर में क्या करना है, आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से टर्म कंडीशन खुल के आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे देख सकते हो आपको जो भी साउंड चाहिए, अलग-अलग बहुत सारे यहाँ पे साउंड मिल जाएगा। जो भी आपको साउंड चाहिए वो उसको आपको उसके ऊपर में क्या करना है, आपको क्लिक करना है। सबसे पहले इसको आपको साउंड आपको सुन लेना है, इसमें कौन सा साउंड आपको चाहिए, ठीक है? बहुत सारे इसमें अलग-अलग साउंड दिया हुआ है। आप इस साउंड को जिस भी साउंड को आप डाउनलोडिंग करना चाहते हो उसको यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे थोड़ा-सा आपको नीचे जब ऐसे स्क्रॉल करोगे तो स्क्रॉल करने के बाद आप देख सकते हो डाउनलोडिंग MP3 में यहाँ पे दिया हुआ है। इसको आपको डाउनलोडिंग करके आप अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हो, जो कि एक नहीं इसमें कई हज़ार आपको म्यूजिक मिल जाएगा, जो आपको नो कॉपीराइट आपको फ्री म्यूजिक मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे। और वहाँ से उसको आप वीडियो को म्यूजिक को डाउनलोडिंग करके जो ट्रेंडिंग जो म्यूजिक है उसका डाउनलोडिंग करके आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हो। वीडियो में जब आप यूज करोगे तो आपका जो वीडियो का जो एंगेजमेंट है, जो रीच है ना, वो आपका बढ़ जाएगा। आई होप आप सबसे उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। साथ साथ चैनल पे न्यू विजिट को चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो जरूर कर लेना। और फिर से मिलेंगे किसी नेक्स्ट धमाकेदार वीडियो के साथ में, तब तक इस वीडियो में इतना ही।